गाइस हेलो, स्वागत है आपका नेचर डेकोर में। तो दोस्तों, मेरा ये वर्कशॉप है और ये मेरे प्रोजेक्ट अब मैं इस महीने में ये प्रोजेक्ट तैयार करने हैं। जैसे कि हमारा ये बड़ा है, ये ड्राई फ्रूट लेके आया हूँ मैं जंगल से। इसमें हम टेरेरियम बनाएंगे और ये हमारा पुराना बॉक्स है, इसमें हम प्लूटेरियम तैयार करेंगे इस महीने में। और ये हमारा एक छोटा बॉक्स है, ये देख सकते हैं आप। इसमें आज हम संडे है तो इसमें आज हम वाटरफॉल तैयार करेंगे। और देख सकते हैं मेरे ड्राई फ्रूट जो रखे हुए हैं यहाँ इसके नीचे काफ़ी ज़्यादा ड्राई फ्रूट है, मैं नदी से कलेक्ट करे हैं मैंने। और ये पत्थर हैं, आप स्टोन देख सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा मेरे स्टोन पड़े हैं। तो और ये मेरे बॉन्साई हैं, ये देख सकते हैं, ये रॉक बॉन्साई मेरा। तो और ये पीपल का बॉन्साई है, इसकी हमने थोड़े कटिंग वटिंग करनी है, जो पत्ते ख़राब हो गए हैं उसको हम हटाएंगे आज। तो गाइस, ये मेरा वर्कशॉप है। तो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा प्लीज़, ताकि आप सब लोगों का प्यार ही मुझे ऐसे क्रिएटिव आइडियाज़ लेके आता रहूँगा।